तो गाइस, आप लोगों ने मांगा और मानवा में ये विचित्र चीज जरूर देखी होगी। समझाता हूँ ये सब क्या है, ये वीडियो लास्ट तक देख। सो भाई लोग, ये विचित्र चीज, इसको साउंड इफेक्ट कहते हैं। किसी भी चीज का इम्पैक्ट दिखाने के लिए इसका यूज होता है, जैसे कि ट्रक का हॉर्न, विंड, क्रैकिंग की साउंड, या फिर चलने की आवाज या चिल्लाने की आवाज। ये सब साउंड इफेक्ट्स हैं। कुछ साउंड इफेक्ट ये रहे। तुम्हें और भी जानना है तो इंटरनेट पे तुम सर्च कर सकते हो, बहुत सी इमेजेस आपको मिल जाएगी। जानने से पहले एक इम्पोर्टेंट बात, ये नॉर्मल डायलॉग्स की तरह नहीं लिखा जाएगा। इनका यूज एक डायनामिक शेप में होता है। आई होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो। मेरी एक टांग नकली है, मैं हॉकी का बहुत बड़ा खिलाड़ी था। एक दिन ये क्या बक रहा है बे? सबर कराए सर तुम लोग समझ ही गए होगे।